हेलो एवरीवन, माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर आर के चौहान मेडिसिन ज्ञान में आपका स्वागत है, जहां पर आपको मिलती है मेडिसिन संबंधी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। आज हमने इस वीडियो में जिस सिरप की बात करने वाले हैं उस सिरप का नाम है चेरी कोफ सिरप। आज हमने इस वीडियो में चेरी कोफ कफ सिरप के यूज, कंपोजिशन, साइड इफेक्ट, मैन्युफैक्चर, प्राइस की बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सबसे पहले चेरी कोफ कफ सिरप के कंपोजिशन की बात करें तो इस सिरप में डेक्स्ट्रो मेथोल्फेन हाइड्रो ब्रोमाइड 10 mg, क्लोर फेनिरेमाइन मैथिल 2 mg, फेनिले प्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg पाया जाता है। गाइज आपको बता दें, चेरी कोफ कफ सिरप छोटे बच्चों के लिए यूज किया जाता है। अगर चेरी कोफ कफ सिरप के यूज की बात करें तो इस सिरप का यूज साधारणतः छोटे बच्चों के लिए किया जाता है। अगर छोटे बच्चों में किसी प्रकार की खांसी, सूखी खांसी, एलर्जी की खांसी, बलगम वाली खांसी, धसका, कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है तो उस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए चेरी कोफ कफ सिरप का यूज किया जाता है। गाइज ये छोटे बच्चों के लिए सबसे बेहतरीन कफ सिरप होता है। इसका रिजल्ट भी बेस्ट होता है। किसी प्रकार की खांसी को रोक देता है और बच्चा ठीक हो जाता है। अगर चेरी कोफ कफ सिरप के साइड इफेक्ट की बात करें तो इस सिरप का ज़्यादा यूज करने से बच्चों के सिर में दर्द या वोमिटिंग जैसी कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। अगर डोजेज की बात करें तो छोटे बच्चे को 5 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद इसको देना होता है। अगर चेरी कोफ कफ सिरप के मैन्युफैक्चर की बात करें तो सन फार्मा इंडिया लिमिटेड द्वारा इस सिरप को मैन्युफैक्चर किया जाता है। अगर चेरी कोफ कफ सिरप के प्राइस की बात करें तो 118 रुपये में 100 ml की बोतल आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन